आता ठाकरे इकडे आहे. अरे हात दे असेल वाघ आहे आज. रोड ले खराब आहे. सगळी जमीन सगळी उघड खावड. यहाँ पर मंदिर ठीक करने की इंस्ट्रूमेंट बना हुए हैं. ये हमारा आशु. ये अमरेश्वर नदी क्या बोलते हैं कौन बहुत गंदी है. चलो मासी. इधर आप चढ़ भी सकते हैं. कैसे ऐसे कैसे हाँ और फिर ऐसे ऐसे ऐसे. अब उतरेंगे कैसे? चलो अब यहाँ से आगे. इधर भी है. ठीक है. आओ. ये क्या है भैया? तो सीमेंट क्यों लगा है? मराठी बोलणे चला ते इकडे चल. बाय. चलो अब इधर से बाजूला दुसरी मागणी करायची.